Hi everyone, this side इरफान। उम्मीद है सब ठीक होंगे, अच्छी प्रिपरेशन चल रही होगी। तो आप में से जो भी JKSSB जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग को टारगेट कर रहा है, उसी के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मैंने यूट्यूब पे देखा है और मेरे टाइम भी जब मैं कर रहा था इसकी तैयारी तो देखा कि कोई ऐसी वीडियो नहीं मिली थी मुझे कि जो मतलब एक 0 से लेके तो एक अगर हमें 5 का टारगेट रखो, 5 तक जाना है तो बीच के स्टेप बता दे कैसे जाना है और क्या अप्रोच होनी चाहिए और क्या क्या करना है क्या नहीं करना, और कैसे मतलब एक डे को टाइपिंग में एडजस्ट करना है, कैसे उसको यूटिलाइज़ करना है, वो सब कुछ। और इसी वीडियो का मेरे बनाने का ये मकसद है कि मैं एक उस ऐसे बच्चे को बताऊं जिसको कुछ नहीं पता टाइपिंग करने का, और वो अपना सिर्फ इस टाइपिंग की वजह से वो लिस्ट में नहीं आ रहा नाम उसका, तो मैं उसी की हेल्प करना चाहता हूँ। अगर आप ऑलरेडी एक बार दिया है तो आप तो जानते होंगे, नहीं तो आप भी सीखेंगे इसमें से कि क्या क्या ज़रूरी है करना और क्या। मैं आपको पहले बता दूँ, मुझे किसी ने बताया नहीं था, मैंने खुद सर्च किया था और खुद इम्प्लीमेंट किया था, क्योंकि मैंने थोड़ा जल्दी शुरू कर लिया था इसको, तो मेरे पास टाइम था। मैंने सर्च किया, मैंने 2-3 सॉफ्टवेयर को टेस्ट में मतलब यूज़ भी किया। उसके बाद मुझे समझ चला कि एक साइकिल में मैं फंस रहा हूँ जो मतलब इस टाइपिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, बट ये ऐसे मेरा टाइम ले रहा है। उसके बाद मैंने और एक्स्ट्रा सर्च किया, तो फिर जाकर मुझे एक ऐसा सोर्स मिला जो मैं आज तुम्हारे साथ सिर्फ इसी 6 मिनट की वीडियो में कर रहा हूँ शेयर। और देखना, अगर आपका 38, 39 और अराउंड 40 भी स्पीड निकल जाएगी वर्ड पर मिनट। तो कुछ पॉइंट्स हैं सबसे पहले जो हमें पता होने चाहिए टाइपिंग शुरू करने से पहले। जस्ट वो बोलते हैं कि सीधा जंप नहीं करना चाहिए हमें। JKSSB जूनियर असिस्टेंट की जो टाइपिंग की रिक्वायरमेंट है वो है 3 सिंपल पॉइंट। आपकी 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, 90 प्लस आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए, और एक इसमें पॉइंट है कि जो बैक स्पेस है वो काउंट नहीं होता, और बैक स्पेस आप यूज़ कर सकते हैं वाइल, जब अनटिल तुम्हारा वर्ड कंप्लीट ना हुआ हो। लाइक मुझे लिखना है फराम और मैंने F डाला और कैपिटल डाल दिया और M डाला, और M डालने से पहले O डाला हुआ है, M नहीं डाला हुआ, O को मैं बैक स्पेस करके R को एडिट कर सकता हूँ, ठीक। और उसके बाद मैं दोबारा इसको लिख सकता हूँ। अगर मैंने M डाल के स्पेस डाल दिया फिर ये एडिट नहीं होगा। एक ये पॉइंट माइंड में रखना। नीचे चलते हैं कि सबसे पहला पॉइंट कि फिंगर प्लेसमेंट अच्छी होनी चाहिए आपकी, लेफ़्ट और राइट, ASDF JKL ये। उसके बाद आपको फ़ॉन्ट पता होना चाहिए, फॉर्मेट ऑफ पैराग्राफ जो ऑफिशियल आएगा कैसा होगा। ये उन पे नहीं जाना जो मतलब आजकल हर किसी ने बनाए हुए हैं, तो बस उसको डाल देते हैं, तो बस चलो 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 करते रहो, ये करो डेली 21 दिन करो, बस करो। उस रेस में भागना ही नहीं है हमें हट के चलना है, केयरफुली चलना है और क्लियर करना है। हमारा सिंपल टारगेट है, सिंपल है। फ़ॉन्ट न्यू रोमन में होता है। साइज़ जो है वो 12 का होता है, जो उधर लेटर जो दिखेगा आपको फ्रंट स्क्रीन पे ऐसे मिरर पे। लाइन स्पेस जो है 1.0 होती है उधर। और पैराग्राफ बेसिकली किस चीज़ पे आते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की लेवल के आते हैं, मतलब कि जैसे कोई छोटा टॉपिक हो गया, कोई डिजीज़ का छोटा सा टॉपिक हो गया उस पर, या फिर पॉल्यूशन पे हो जाता है। जैसे हमें आया था, मुझे याद है कि कुछ टेक्नोलॉजी था, कुछ ऐसे टर्म था, उसके रिलेटेड थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, उसके रिलेटेड हमें आया हुआ था। तो जो जनरल टॉपिक होते हैं बस उन्हीं के रिलेटेड। और जब टाइपिंग करोगे ना तो इन चीज़ों को पहले ही माइंड में रखना कि जो टाइपिंग के दौरान लेटर मूड चेंज जिसको बोलते हैं ना, जैसे मतलब स्मॉल लेटर टू कैपिटल लेटर ये, और कुछ की होती हैं जो ना सडनली आपको उनके लिए प्रिपेयर होना चाहिए कि ये कॉमनली की हैं, इन पे ऐसा टाइम मुझे ना नैनो सेकंड में ये की दब जानी चाहिए ताकि मेरी स्पीड पे अफेक्ट ना पड़े। ये कुछ किए हैं, जैसे एक तो आपका कामा, एक फुल स्टॉप, एक सिंगल अपस्ट्रॉफ, एक डबल अपस्ट्रॉफ, एक इन पे आपके लिए मास्टरी होनी चाहिए। और एक जो सिंबल होते हैं, जैसे मैक्सिमम जो है ये ना ब्रैकेट्स का भी देख लेना। ब्रैकेट्स एक्चुअली एक जो है स्मॉल ब्रैकेट
एक इसका मैक्सिमम यूज़ होता है, कि कर्ली ब्रैकेट होती है, इन दोनों का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है उसमें। और उसके बाद जो आपको और प्रैक्टिस करनी है, हाँ, एक परसेंटेज वाला सिंबल के लिए रेडी, एक ये इसके लिए भी रेडी, और आपको एक स्टार के लिए भी रेडी रहना पड़ेगा। ये तो आना ही पक्का है आपको टाइपिंग में। तो और हाँ, लेटर की अच्छी से पहचान होनी चाहिए, कैपिटल में कैसा होता है और स्मॉल में कैसा होता है। जैसे कुछ कंफ्यूजिंग जो लेटर होते हैं जिनका जल्दी हम पता नहीं कर पाते कि ये कैपिटल है कि स्मॉल है। जैसे मैं आपको बताऊं कि ये ना जे जो है बहुत कंफ्यूजिंग लेटर है, जे और आई का तो पता चल जाता है, आई का पता चल जाता है, जे और एक्स वन ऑफ द वो लेटर है कि जो बहुत कंफ्यूजिंग लेटर है। उसके बाद आपको ये पॉइंट माइंड में रखना है कि डेली हमें 20 से 30 मिनट प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि टाइम एग्ज़ाम में आपके पास 10 मिनट हैं। तुम भी 30 मिनट प्रैक्टिस करोगे तभी जाके आपकी 10 मिनट की 75% लेवल पहुंच जाएगी। अगर आप 15 मिनट तक कंटिन्यूसली कर रहे हैं टाइपिंग, तो आप अगर उधर 96% अपना दे रहे हैं, इट मीन्स कि आपकी 10 मिनट में ना 72 to 73% आ रही है। समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? तो सॉफ्टवेयर जो है वो मैं आपको रिकमेंडेड कुछ कर देता हूँ, typing.com। ये कर लेना, एक रट्टा टाइप, एक 10 फास्ट फिंगर, एक टाइपिंग मास्टर, और एक आ गया टाइपिंग बाबा। ये है, इन पे करना प्रैक्टिस, ठीक। और फोकस अपना जो है वो आप, ऐसा नहीं है मुझे इंग्लिश आती है, मैं जानता हूँ, आई नो वेरी वेल। तो फोकस जो है आपने सबसे पहले एक्यूरेसी पे करना है, एक्यूरेसी पे फोकस करना है। उसके बाद अपनी स्पीड पे आप करना है, ठीक है। और इसका ज़ीरो से मैं आपको सिंपल बता दूँ, पहले आप अल्फ़ाबेट की प्रैक्टिस करें, उसके बाद सिंबल की प्रैक्टिस करें, उसके बाद आप मॉडिफायर की प्रैक्टिस करें, उसके बाद आप न्यूमेरिक की थोड़ी सी प्रैक्टिस करें। जो मतलब आपके पास ऑप्शन है, या तो इस वाले न्यूमेरिक को यूज़ करो या फ्रंट वाले को करो। तो मैं आपको प्रेफरेंस दूंगा कि आप ऊपर वाले को करें, क्योंकि वहाँ आपको एक और हेल्प मिलेगी। बाय द वे, टाइपिंग के बीच में आपका कोई सिंबल वाला ऑप्शन आ गया तो वो भी आप वहीं से यूज़ करोगे, ठीक। और उसके बाद कोशिश करें कि टाइपिंग टेस्ट होने से 3 या 4 दिन पहले ना किसी साइबर कैफ़ के पास जाएं, और वैसे आप ओपन कर लें उधर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ओपन कर लेना। कोई ज़्यादा वो बड़ी चीज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं, एक पेज पकड़ लेना बुक का, तो रख लेना और पूरा पेस्ट कर देना उधर लिख के, है ना। और कुछ चीज़ें जो ज़रूरी बता दूँ कि आपकी सिटिंग पोजीशन अच्छी होनी चाहिए, डेस्क की हाइट भी ठीक होनी चाहिए, और अपना कीबोर्ड की जो पोजीशन है उसको भी देख लेना कि कैसी रखनी है। उसके बाद अवॉइड करना कि बैक स्पेस आपकी माइंड के अकॉर्डिंग हो, यानी कि आपको पता हो कि मैंने 2 बार बैक स्पेस प्रेस कर दिया है, ऐसा ना हो कि 4 बार प्रेस किया हो तो पता ही ना हो बीच में। और आपको फील होना चाहिए कौन सी की लग रही है आपको, बस ये होती है मस्टरी, तब जाके आप ना निकाल दोगे। मैंने लास्ट टाइम, अब तो मैं वैसे मुझे नहीं है जॉब ही नहीं करनी गवर्नमेंट, तो मैं आपको बता दूं कि लास्ट टाइम मैंने ना 51 की नेट स्पीड निकाली थी। शिफ्ट में सेकंड नंबर था, मैं इवन लिस्ट में भी सेकंड नंबर। तो मेरे से आगे एक लड़की थी, 57 निकाली उसने, बट तीसरा साल था उसको, बात याद रखना। और मेरा फर्स्ट टाइम था, मुझे ना किसी ने बताया था ना कुछ, और मैंने 51 निकाली थी, और मेरी 96 एक्यूरेसी थी। बस यही है, मैंने यूट्यूब पे वीडियो एक्चुअली देखी हैं तो मिसगाइड कर रहे हैं, कुछ ये करो वो करो, पता नहीं आपको डेली कितना करना चाहिए, कभी उससे करो कभी उससे करो। सिंपल है, ये अप्रोच रखो, निकल जाओगे। और अगर आपको सच में करनी है तो न्यूज़पेपर, एक छोटा सा टुकड़ा लेना न्यूज़पेपर का, जो उसका एक पैराग्राफ होता है, ये टारगेट रखना डेली कि उस पैराग्राफ को मैंने लिखना है, लेकिन रिपीट पे नहीं करना, ये गलती नहीं करना, ठीक। और बस यही है, हो जाएगा फिर आपका। थोड़ा ना किसी लाइब्रेरी के बीच में चले जाना, तो जहाँ बाहर बैठते हैं, रिसेप्शन वाला जो एरिया होता है, क्या बोलते हैं उसको, जहाँ मतलब स्लिप काटते हैं, वहाँ बैठ के ना थोड़ी टाइपिंग कर लेना। जब कोई आ जाएगा ना तो आपका थोड़ा वो डर निकल जाएगा। बस आई थिंक जो ज़रूरत थी वो मैंने बता दी, बस यही था।